गर्मियों में ना खाने के साथ ठंडा ठंडा रायता होना तो वही मजा ही आ जाता है। और रायता अगर ऐसा हो कि उसके साथ सब्जी की जरूरत ही ना हो तो सोने पे सुहागा है। ये उन रायतों में से एक है। तो इसके लिए मैंने ये घर की दही जमी हुई ले ली है और जितनी आपको दही लेनी है उतनी लेके उसे अच्छे से फेंट ले। और अब इसमें डाले काला नमक, सफेद नमक, थोड़ा सा जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, धनिया और 2 आलू को मैंने बॉईल करके इसे हाथों से मैश करके डाल दिया। अब एक इसमें तड़का लगाएं जिसमें जीरा, कड़ी पत्ता और थोड़ी लाल मिर्च डाली है। इसे पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ज्यादा जबरदस्त टेस्ट लगता है। कैसी लगी रेसिपी कमेंट्स में बताना। बाय।